ध्यान दें, गाड़ी संख्या 1260 KSR बेंगलोर से चेन्नई को जाने वाली लालबाग सुपरफास्ट एक्सप्रेस प्लेटफॉर्म नंबर 2 पर थोड़ी ही देर में आएगी। हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। अभी टाइम हो रहा है 6:20। आज अभी मैं यहाँ पे कृष्णराजपुरम स्टेशन पे अभी हूँ। उसका जो कोड का नाम है KJM, क्योंकि आज मैं कृष्णराजपुरम स्टेशन से जोलारपट्टी स्टेशन ट्रैवल कर रहा हूँ। जो मेरा तो ट्रेन है वो लालबाग एक्सप्रेस, इसका ट्रेन का नंबर है 12608। अभी वो ट्रेन अभी आया नहीं है, अभी उसका टाइम है यहाँ पे 6:50 को आ जाएगा। सो तब तक मैं आपको ये जो अभी स्टेशन पे खड़ा हूँ तो उसका यहाँ पे आपको थोड़ा सा व्यू दिखाता हूँ। आज ये जो मेरा जो सफ़र रहेगा ट्रेन पे, ये थोड़ा सा कुछ अलग रहेगा, क्योंकि अभी मैं आज जनरल कोच में जा रहा हूँ। और ये जो कोच है ना, ये एक्चुअली LHB का है वो कोच है। तो मैं अभी पता नहीं उसके बारे में, जब मैं ट्रेन पे जाऊँगा तो वहाँ पे आपको डिटेल दिखाता रहूँगा, क्योंकि आपको शायद पता नहीं है ट्रेन कोचेस दो टाइप का रहता है। एक रहता है ICF और एक रहता है LHB। तो आपको वहाँ पे जाने के बाद आपको दिखाता हूँ। अभी तो मैं ऑलरेडी वो प्लेटफॉर्म में आ चुका हूँ। अभी मैं टिकट कर चुका हूँ ऑलरेडी। सो अभी ट्रेन आने वाली है। अभी आज मैं ट्रैवल करूँगा वो कृष्णराजपुरम स्टेशन से जोलारपट्टी। तो आप देख सकते हैं कि अभी आपको था मेरे पीछे एकदम अभी अभी ट्रेन अभी वहाँ पे पीछे और एक जा रही है। ये भी आप तो लाइफ में हमेशा ट्रेन पे सफ़र कर रहे होंगे, लेकिन बहुत लोग ट्रेन पे सफ़र करते हैं, लेकिन ट्रेन के बारे में आपको कुछ चीज़ बताता हूँ कि जो आपको पता नहीं है। बेसिकली क्या होता है कि ये ट्रेन पे 2 टाइप का कोच होता है। एक आप देखे होंगे नीला कलर का, और एक रहता है सिल्वर एंड रेड कलर का। जो नीला कलर का होता है ना, उसको बोलते हैं ICF कोच। अभी और जो सिल्वर एंड रेड कलर का जो मिक्स होता है उसको बोलते हैं कि LHB। तो एक्चुअली आपको बोलता है कि ICF जो कोच होता है ना, उसका होता है कि उसका फुल नेम होता है कि इंटरसिटी कोच फैक्ट्री। और जो LHB के बारे में आपको बात बताऊंगा। तो जो ICF कोच होता है, इसमें क्या होता है कि जो स्पीड रहता है ये ट्रेन का, उसका रहता है जैसे कि 80 km/h होता है। और LHB का रहता है 160 के आसपास रहता है उसका स्पीड। और आपको ये जो ICF कोच होता है, एक्चुअली ये यहाँ पे बनते हैं, हमारा चेन्नई में बनता है। अभी उसका और एक फैक्ट्री खुलने वाली है कोच बनाने के लिए कोलार में। तो एक्चुअली अभी ये जो रहता है ICF, इसके अंदर जो कोच में रहता है कि उसका जो अंदर में जो डिजाइन रहता है वो मेटालिक रहता है। तो इसमें क्या होता है कि जब कुछ ट्रेन का हादसा होता है तो इसमें मतलब थोड़ा अनसेफ रहता है। बट LHB में क्या होता है कि वो एक्चुअली इसका फुल नेम होता है कि लिंके हॉफमैन बुsch रहता है उसका जो फुल नेम रहता है। तो इसमें डिजाइन ऐसे बनाया गया है कि अगर मान लो जैसे ट्रेन आपस में टकराता है तो या कि उसको उसके ऊपर चला जाता है, पर वो सामने से टक्कर नहीं होता है, जैसे कि चढ़ नहीं जाता है। और उसका जो इंटीरियर रहता है वो कमाल का रहता है। मान लो कि सिर्फ उसका ICF में क्या रहता है कि मेटालिक टाइप का रहता है। तो उसमें क्या कि जब टकराते हैं तो उसमें थोड़ा इंजर्ड होने का चांसेस है। और इसका एक्चुअली मेटालिक में है ही नहीं, तो रबिक टाइप का है। जब आप टकराएंगे तो इतना कुछ आपको मतलब इंजर्ड आप नहीं होंगे। तो अभी आप मेरे पीछे देख सकते हैं, अभी बहुत अभी ट्रेन पे रश है, तो लोग यहाँ पे भी खड़े हुए हैं। अभी मैं बंगालपेट स्टेशन पे उतर के आपको अभी लेके जाऊंगा जनरल कोच की तरफ, क्योंकि मैं चढ़ नहीं पाया था, बहुत भीड़ था। अभी ट्राई करता हूँ कि फिर से जनरल कोच के अंदर जाके आपको वहाँ पे दिखाने के लिए जनरल कोच का सिचुएशन क्या है। तो आप देख सकते हैं, अभी यहाँ पे मेरे को बहुत मेहनत करना पड़ रहा है, भाग के जाना पड़ रहा है। अभी यहाँ पे आपको जाके धीरे धीरे वहाँ पे दिखाता हूँ वो वहाँ पे सीन क्या है अभी।
देख सकते हैं अभी मैं जनरल कोच के अंदर घुसा हूँ। यहाँ पे कितना भीड़ जमी हुई है पूरा। स्लीपर में थोड़ा सा कम पब्लिक था। अभी यहाँ पे तो देखिए ऊपर भी लोग बैठे हुए हैं। अभी यहाँ पे कितने लोग खड़े होकर जा रहे हैं। अभी तो एक्चुअली पैसे तो दे रहे हैं लेकिन खड़े होकर जा रहे हैं। बट फिर भी थोड़ा ट्रेन थोड़ा साफ सुथरा है बाकी ट्रेन के हिसाब से। इसलिए आपको बोलता है कि आप जब भी सफ़र करेंगे तो LHB जो कोच है ना उससे सफ़र कीजिए, क्योंकि थोड़ा वो नीट एंड क्लीन रहता है। ICF कोच से मतलब वहाँ पे इतना क्लीन नहीं रहता है। आप भी देख सकते हो। आपको मैं थोड़ा कैमरा घुमाता हूँ। देखिए आपको यहाँ पे देखा तो वॉशरूम का सिचुएशन क्या है। यहाँ पे उम्मीद है कि थोड़ा अच्छा ही रहेगा वॉशरूम। अभी मैं जा रहा हूँ धीरे धीरे वॉशरूम जा रहा हूँ। अभी दिखाता हूँ वॉशरूम का सीन क्या है अभी। तो अभी जितना मैंने ट्रेन देखा तो ये वॉशरूम अभी ट्रेन अभी थोड़ा है 1 घंटे पहले। तो वॉशरूम तो अभी बहुत क्लीन दिख रहा है। बट क्या होगा कि धीरे धीरे वो वॉशरूम भी गंदा हो जाएगा। जब धीरे धीरे ट्रेन आगे चलता रहेगा, लोग पब्लिक और भी घुसेंगे तो ये ट्रेन का तो वॉशरूम और भी गंदा होता जाएगा। तो मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि ये जो वीडियो जो भी मेरा देख रहे हैं उनको रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप जब भी ट्रेन पे सफ़र करेंगे तो प्लीज़ आप थोड़ा वॉशरूम को क्लीन रखिए, ताकि आप आने के बाद आप जैसे सोचते हो कि वॉशरूम क्लीन होना चाहिए तो आप जब भी यहाँ पे आएंगे तो दूसरा जो बंदा है वो भी सोचा जाएगा ठीक है वॉशरूम में क्लियर है। तो प्लीज़ वॉशरूम को क्लियर रखिए। अभी धीरे धीरे मैं दिखाया आपको वॉशरूम। अभी मैं बाहर निकलता हूँ, उसके बाद आपको अभी कुछ दिखाता हूँ ट्रेन के अंदर क्या क्या घटता है। रोज ही लाइफ नीचे देख सकते हैं यहाँ पे कितना आराम से लोग जा रहे हैं। अच्छा लगा। ये मेरा साउथ रेलवे में मेरा पहला ये जर्नी था तो अच्छा लगा बहुत मेरे को। अभी देखिए यहाँ पे पब्लिक कितना आराम से जा रहे हैं, इतना भीड़ भाड़ नहीं है, लोग सब शांत है। और यहाँ पे इतना जैसे बाकी ट्रेन में जैसा रहता है ना बहुत भीड़ भाड़ रहता है, यहाँ पे है ही नहीं। तो लोग ऐसे कंफर्टेबल में लोग खड़े हो पाएंगे, अपना प्रॉपर उसी हिसाब से बना गया है। अब मेरे यहाँ पे पीछे देख सकते हैं अभी यहाँ पे ये मेरा तो पिछले वाला बाकी है और इसको मैं घुमाता हूँ अभी। आप देखिए अभी स्टेशन पे पहुंच चुका हूं, जिसका स्टेशन का कोड है JTJ। अभी जो ट्रेन पे आया तो अभी वो ट्रेन अभी छूट रहा है। अभी ऑलरेडी मैं यहाँ पे उतर चुका हूँ। तो आज ये जो मेरा जो साउथ इंडिया में जो आज मेरा जो ट्रेन का ट्रैवल था आपको कितना अच्छा लगा आप मेरे को कमेंट करके जरूर बताइए। तो ये जो लालबाग एक्सप्रेस था अभी जो मेरे पीछे अभी जा रही है, अभी देख रहे हैं ना। अभी इसमें आपको पूरा ट्रैवल आप कभी इन फ्यूचर में करेंगे तो ये बहुत अच्छा है, पूरा नीट एंड क्लीन आपको पूरा था। तो अभी अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जो मेरा आगे आने वाला वीडियो है तो आप देख पाएंगे, क्योंकि मेरा आगे आने वाला वीडियो और भी इंटरेस्टिंग रहेगा। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए। तो मैं आपके साथ बहुत जल्दी फिर से मेरा अगले वीडियो के साथ मिलूंगा। तब तक के लिए बाय बाय, सी यू सून।